अस्सलाम वालेकुम टू व्यूअर्स, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। जैसा कि आप YouTube के मेरे थंबनेल पे देख चुके हैं कि आज के वीडियो के अंदर डेफिनेटली मैं आपको उन तमाम क्वेश्चंस का जवाब दूंगा जो भी आपके कंप्यूटर्स में इश्यूज हैं, लैपटॉप्स में इश्यूज हैं, आपके मैक डिवाइसेस के अंदर इश्यूज हैं, या आपका कोई सॉफ्टवेयर काम नहीं कर रहा, या आपकी जो भी IT से रिलेटेड क्यूरी है, वो मेरी कोशिश होगी आज के वीडियो के अंदर मैं आपको उन तमाम के तमाम सवालों का जवाब दे सकूँ। मेरा नाम सुहेल फरीद है और आप देख रहे हैं कैनोपस IT हब। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोस या जो भी टैक्स से रिलेटेड वीडियोस हैं वो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। और इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब, फैमिलीज़ के साथ या फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस वीडियो के ज़रिए से कोई चीज़ सीख सकें। और मुझे बड़ी खुशी होगी कि अगर आपको कोई चीज़ मेरी वीडियो के ज़रिए समझ में आती है, क्योंकि मैं यूट्यूब का चैनल बनाने का मकसद मेरा सिर्फ यही है कि जो भी मेरे स्किल्स हैं, जो भी मेरी नॉलेज है, जो भी मेरा एक्सपीरियंस है, वो मैं अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए से अपने ऑडियंस तक पहुंचाऊं। क्योंकि यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है, यूट्यूब का जो प्लेटफॉर्म है, उसका मेन पर्पज़ यही है कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस हो वो आपका जो भी इल्म है, जो भी स्किल है, उससे सीख कर उससे कोई फ़ायदा हासिल कर सकें, उससे कोई फ्यूचर के अंदर कोई काम कर सकें, या जो भी नॉलेज बेस्ड वीडियोज़ हैं उसके अंदर से वो कोई ना कोई उसका अपना हल निकाल सकें। तो चलते हैं मेरे टॉपिक के ऊपर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके कंप्यूटर्स में कोई इशू हो, या जैसे कोई सॉफ्टवेयर आपका काम नहीं कर रहा, या आपकी विंडोज़ कट हो चुकी है, या आपका कोई वायरस का इशू आ चुका है, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी, ईमेल के ऊपर भी, और मेरी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके भी मुझसे उस बारे में पूछ सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ चार्जेस होगा। मैं आपको उसका प्रॉपर सॉल्यूशन बताऊंगा कि आपका कंप्यूटर में या आपके लैपटॉप में या जो भी इशू आपने मुझसे राइज किया है उसका हल क्या है। प्रोफेशनल एडवाइस दूंगा मैं आपको। अगर आपने उसको अवेल कर लिया तो डेफिनेटली आपका कंप्यूटर ठीक भी हो जाएगा। इनकेस अगर उसमें कोई मेजर इशू है और आपसे नहीं हो पा रहा तो फिर उसको आप मार्केट पे लेके जाएं, लेकिन वो भी सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। जैसे कि मेरा एक क्लाइंट था, उसकी हार्डवेयर डैमेज हो गई थी, इंटरनेशनल क्लाइंट था, उसने मुझसे रब्ता किया, उसको अभी टेक्निकल सपोर्ट जो है वो नहीं कोई बंदा जा रहा था उसके पास। तो मैंने कहा कि आप खुद एक काम करें, मार्केट के अंदर जाएं, इस तरह की कोई एक हार्ड ड्राइव है वो आप बाय कर लें, एक USB बाय कर लें, और उसको अपने ऑफिस में लेके आके मैंने उससे वो इंस्टॉलेशन करवाई। सबसे पहले मैंने उसके CPU के अंदर इस तरीके से वो हार्ड ड्राइव लगवाई। फिर जो वो USB लेकर आया था, मैंने उसको माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से उसकी बूटेबल USB बनवाई, और USB बनवाने के बाद मैंने उससे विंडोज इंस्टॉल करवाई, और फिर एनीडेस्क और अल्ट्रा व्यूवर के सॉफ्टवेयर के ज़रिए से मैंने उसके बाकी के प्रोग्राम इंस्टॉल किए। तो मतलब बंदा खुद भी अगर प्रोफेशनल नहीं है लेकिन वो हमसे रब्ता करता है, कांटेक्ट करता है, तो हम उसको इस तरीके की सर्विसेज भी दे सकते हैं ताकि वो खुद से अपने कंप्यूटर को ठीक कर सके, और इन फ्यूचर वो उसको खुद ठीक करता है क्योंकि उसके पास एक नॉलेज आ गई, उसके पास इल्म आ गया। तो मैंने उसको गाइड भी कर दिया। तो इसी तरीके से अगर आपसे वो नहीं होता तो आप डेफिनेटली मेरी सर्विसेज ले सकते हैं, मुझे कॉमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। मैं आपको उसका जो भी प्रोफेशनल सॉल्यूशन होगा मैं आपको उसका प्रोवाइड करूँगा। उम्मीद होगी कि आप उससे वो ठीक कर लेंगे। इनकेस अगर फिर भी ठीक नहीं होता फिर आप मल्टीपल यूट्यूब के ऊपर भी देखें, बहुत सारी और वीडियोस हैं, डेफिनेटली वहाँ से आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। क्योंकि यूट्यूब एक तरीके से अपने आप में खुद एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है। मुझे खुद कई बार ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, इश्यूज होते हैं जो हम प्रोफेशनल भी फंस जाते हैं, लेकिन वो यूट्यूब में कोई ऐसा कोई प्रोफेशनल होता है जिसके ज़रिए से उसका सॉल्यूशन हम कर लेते हैं। तो यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए से आप कोई भी इल्म हासिल कर सकते हैं, कोई भी नॉलेज ले सकते हैं, आप अगर उसको पॉजिटिवली यूज़ करें। उसका एल्गोरिथम इसी बेसिस के ऊपर बना हुआ है कि लोगों के मसले मसाइल हल कर सके। तो ये शॉर्ट वीडियो बनाने का मेरा बस कॉन्सेप्ट मकसद यही था कि मैं आपको बता सकूं कि आपके कंप्यूटर्स में, लैपटॉप्स में, मैक डिवाइसेस के अंदर, प्रिंटर्स के अंदर, ठीक है, कोई आपका ट्रबल शूट है, कोई आपका पासवर्ड काम नहीं कर रहा, कोई रिकवरी का इशू है, कोई भी आपका इनकेस इशू है, तो बिल्कुल वो फ्री में आप मेरी वीडियो से मुझसे रब्ता करके उसका सॉल्यूशन ले सकते हैं, और उसको जो है हम सॉर्ट आउट करने की पूरी कोशिश भी करेंगे। हो सकता है कि रिमोट एप्लीकेशंस के ज़रिए से भी मैं उसको ठीक कर लूँ, उसको फिक्स कर लूँ। और अगर आपको पता नहीं है रिमोट डेस्कटॉप एप्लीकेशंस क्या है, तो आप मेरी ये प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। इसके अंदर मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है कि किस तरीके से जो है हम रिमोटली आपके कंप्यूटर को एक्सेस करके आपके प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं प्रोफेशनली। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आ
चुकी होगी और मेरे चैनल का मकसद भी पता चल चुका होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आप इसको पसंद किया हो आपने, तो इसको ज़रूर लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी कुछ सीख सकें, कुछ इन्फॉर्मेशन ले सकें, या अगर उनका कोई इशू है तो वो हमसे कांटेक्ट करके उस मसाइल को हल कर सकें। तो यही मेरा पर्पस है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।